हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर कमल किशोर कावड़े आप सबका स्वागत करता हूं। आज हम एड़ी के दर्द के एक इलाज की एक नई प्रक्रिया आप लोग साथ में हम शेयर कर रहे हैं। और जो भी व्यक्ति एड़ी के दर्द से परेशान है वो एक बार हमसे ज़रूर आकर के मिले और कृपया करके इस टेक्निक को कोई भी घर पर करने की कोशिश ना करें। धन्यवाद। टेक्निक देखते हैं।